सो गाइस फाइनली यहाँ पे मेरा कीबोर्ड आ चुका है, जो कि आप लोग देख सकते हो डॉग कंपनी की तरफ से आने वाला हाई की 685 है मॉडल। और चलो आज हम इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू देख लेते हैं। और यहाँ पे जो भी लिखा है सब कुछ आप लोग एक बार के लिए देख लो, ठीक है। तो ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो भाई इसका आवाज़ भी भाई काफ़ी सही होगा। तो ये मेरा नॉर्मल कीबोर्ड थी मैं पहले यूज़ कर रही थी। तो चलो इसको नए वाले को खोल के इसका अंदर क्या क्या है ये सब देख लेते हैं, ठीक है। तो पहले ये मेरा पुराने वाला कीबोर्ड है, 100% मतलब फुल साइज़ कीबोर्ड है, 100% 100% वाला कीबोर्ड है। और चलो इसकी डाउ की सील को खोल लेते हैं एंड इसके बाद इसको पूरे अनबॉक्स कर लेते हैं। सब भाई डॉग कंपनी सबरॉन्स की ब्रांच ही है। उनका प्रीमियम प्रोडक्ट्स और प्रीमियम गेमिंग चीज़ें भेजने, एक्सेसरीज भेजने के लिए उन लोगों ने एक नया ब्रांड खोला है डॉग नाम के। और इनके लिक्विड कूलर भी है, उसको मैंने पहले अनबॉक्स करके वीडियो डाल चुका है। तो जब मैं लिक्विड कूलर खरीदने के लिए गई थी तब मुझे एक ऑफ़र मिला है, ये कीबोर्ड फ्री में मिला था गाइस। उसके साथ लिक्विड कूलर के साथ मैंने इसको खरीदा है एमडी कंप्यूटर्स से। तो चलो उसके अंदर क्या क्या मिलता है देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो प्लास्टिक की फ्रेम मिल रही है हमको, उसके अंदर मैग्नेट से हम उसको लगा सकते हो। इसको खोल लेते हो पहले ताकि आप लोग को व्यू एंगल अच्छी तरीके से मिल जाए। तो चलो इसको खोल लेते हैं। ये रही गाइस, ये पहले वाला है, ये ब्लू कलर है, स्काई ब्लू कलर है। इसके पीछे मैग्नेट लगी हुई है, तो आप लोग इसको कीबोर्ड के ऊपर रख सकते हो ऐसे ऐसे। हाँ, पीछे नियोडियम मैग्नेट लगी हुई है, आराम से लग जाएगा। और रेड कलर भी है और ब्लैक कलर इसमें प्री इंस्टॉल्ड है, वो लास्ट में आपको मैं दिखाएगा, ठीक है। तो चलो इसको वापस रख लेते हैं। एंड ये रही रेड कलर, ये भी उसी की तरह आई है, कलर दूसरा है बस और कुछ नहीं। चलो इसको भी देख लेते हैं साइड में। और ये रही गाइस कीबोर्ड। तो चलो भाई बहुत भारी है, इसको कैसे अब मैं निकालूं, उल्टा करके निकालना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत भारी है एक तो। चलो गाइस, तो डिटैचेबल केबल आते हैं इसके साथ, टाइप सी वाला केबल है, ब्रांडेड केबल है। मैं आपको लास्ट में इसके अंदर है मैं दिखाएगा, ठीक है। तो इसमें एक कवर की तरह प्लास्टिक लगी हुई है इसके अंदर। और क्या क्या है देख लेते हैं। इसके अंदर हमको 2 पेपर वर्क्स मिलते हैं। इसमें कोई आपको यूज़र मैनुअल नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको इसको स्कैन करके फ़ोन में चेकिंग करना पड़ेगा। थैंक यू लिखा है डॉग की तरफ से, लेक्स फ्लेक्स। और ये रही इसका स्टिकर्स, 3 स्टिकर मिलता है। चलो बढ़िया बात है, स्टिकर भी तो चाहिए ऐसे फ्लेक्स करने के लिए। तो चलो इसके अंदर क्या मिलता है हमको, केबल हो रहा, हाँ केबल ही है, टाइप सी टू टाइप ए वाला केबल है, गोल्ड प्लेटेड कुछ ऐसे केबल है। सही है। इसका लेंथ आई होप कि 1.8 मीटर होगा, हाँ उसमें मेंशन थी पहले जो बॉक्स में लिखा थी। तो ये 1.8 मीटर की केबल है। इसको निकाल लेते हैं क्योंकि इसका कोई ज़रूरत नहीं है, फुल हमको लेंथ चाहिए। पीछे में लगा रहे तो पीछे लगाने तो 1.8 mm की है, नहीं सॉरी एम की है, मीटर। चलो इन सबको इसके अंदर रख लेते हैं, जो भी चीज़ हमको नहीं चाहिए। जैसे कि अब तो भाई एक ही पैनल यूज़ करना पड़ेगा, पैनल मेरा मतलब एक ही ये जो फ्रेम होता है उसको यूज़ करना पड़ेगा, साथ में दो नहीं यूज़ कर सकते। चलो ब्लैक तो इसमें प्री इंस्टॉल्ड है और उसकी आवाज़ भी बहुत सही है गाइस, आप लोग देख लो इसका आवाज़। गाइस सबसे बेस्ट है, जब मैं मेमोराइड कीबोर्ड से मैकेनिकल कीबोर्ड में शिफ्ट हो रही हूँ तब भाई इसका डिफरेंस मेरे को पहचान में मिल रही है, ठीक है। बहुत एफिशिएंट है। और इसमें जो भी साउंड्स होगी, ये तो स्विचेस की क्वालिटी होगी सबसे बढ़िया ही है। 100 रिफ्रेश पॉलराइज के साथ आता है ये। तो भाई जब गेमिंग करते हो तो भाई सब कुछ टपट टपट से मिल जाएगा आपको गेम में। इंडिफरेंस तो भाई गेम में मिल चुका है मेरे को, जब मैं गेम खेल रही थी तब। फ्लॉपी मूवमेंट भी कर सकते हो इसके साथ। और पीछे आपको 2 लीवर मिलता है हाइट एडजस्ट करने के लिए। चलो एक नॉर्मल सी है और एक सबसे हाई है, क्वालिटी भी सही है। फ्रेम पीछे की जो भी फ्रेम है, पीछे की नहीं सॉरी आगे की फ्रेम है वो एल्यूमिनियम है।
एंड दूसरा जो हम चेंज कर सकते हैं फ्रेम वो प्लास्टिक की है, और इसको आप सॉफ्टवेयर से कंट्रोल कर सकते हो गाइस। इसका RGB लाइटिंग वगैरह हो गया, मैक्रो हो गई, कुछ भी भाई आप लोग इसको इनके सॉफ्टवेयर से कंट्रोल कर सकते हो। तो चलो डिटैचेबल केबल को लगा के देख लेते हैं। ये टाइप सी वाला केबल है, आराम से लग जाएगा। और ये लग गई। इसको हमको PC से कनेक्ट करके एक बार के लिए देख लेना पड़ेगा गाइस। और इसको मैं निकाल के एक बार देख लेता हूँ कि भाई हाँ मैग्नेट है, तो भाई इनके साइड स्विचेस को पकड़ के भाई खोलना, ठीक है। ओके, विदाउट फ्रेम भी आप लोग चला सकते हो, कोई सीन नहीं है, जैसे लग जाएगा, काफ़ी सही है। और चलो गाइस हमको इसको PC में लगा के एक बार के लिए देख लेते हैं, और इनका सॉफ्टवेयर क्या क्या है वो सब देख लेते हैं। तो ये देखिए ओवरऑल लुक। एंड गाइस चलो उनका सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेते हैं पहले। और ये है गाइस इनका सॉफ्टवेयर है ये 685 नाम के, तो इनको इंस्टॉल कर लेते हैं पहले। एंड गाइस देख लेते हैं कि क्या क्या फीचर्स ये लोग प्रोवाइड कर लेते हैं, तो इसको ओपन करके देखते हैं। चलो ओके, तो इसमें हम लोग RGB वगैरह कंट्रोल कर सकते हो, और साथ साथ मैक्रो वगैरह कुछ भी भाई आप लोग देख सकते हो। सिंगल कलर हो गई, कोई भी तरीके से आप लोग इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो। ये वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है गाइस। 4000 रुपीज़ में क्या ही मिलेगा आपको, बेस्ट मिलेगा।